अच्छा। बेटा छींक के बाद कुछ कहना भूल गई? क्या कहना होता है मम्मा जी, बस छींक आई थी। बेटा छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए क्योंकि ये अल्लाह की नेमत है। नेमत? छींक भी नेमत होती है? जी बेटा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया छींक पे कहो अल्हम्दुलिल्लाह और सुनने वाला कहे यरहमुकल्लाह, फिर जवाब में यहदीकुमुल्लाह। ये छोटी सुन्नत मोहब्बत भी बढ़ाती है और सवाब भी है।